दोस्तों, क्या आपकी सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है जो कि ड्रायर साइड में कपड़े डालकर सुखाने के लिए डालते हैं तो ड्रम जो है इधर उधर हिलती है और काफ़ी आवाज़ करता है। इसी तरह की आवाज़ आपकी वॉशिंग मशीन में आ रही होगी, तो हम इस वीडियो में सिंपल टिप्स तरीके गाइड करते हैं। हो सकती है आपकी वॉशिंग मशीन में सेम प्रॉब्लम हो, तो बहुत सिंपल तरीके से आप ठीक कर सकते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर जो ड्रम होती है ड्रायर वाले में, ड्रम हमने पहले ही निकाल रखा है। कैसे निकालते हैं इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं वीडियो में। तो दोस्तों, जब ड्रम निकालने के बाद आप चेक करेंगे तो यहाँ पर ये जो बफर होती है रबड़ की, कई बार वो जो बफर है यहाँ से साइड से फट जाती है, जिसके कारण अनबैलेंस हो जाती है और ड्रम जो है इधर से उधर हिलने लगती है। तो आपको सिंपल यहाँ पर ये जो बफर होती है, बफर को चेंज करना है। और कैसे निकालते हैं चलिए हम इस वीडियो में गाइड करते हैं। तो यहाँ पर देखते हैं, अगर बफर फट गई है तो कोई दिक्कत नहीं है, इसको आप और भी फाड़ कर निकाल सकते हैं बफर को। तो यहाँ से हम बफर को खींचते हैं, तो बफर खींचते ही बिल्कुल इस तरह से ये जो रबड़ होती है ये बाहर आ जाती है। तो यहाँ पर ये जो प्लास्टिक वाली सिस्टम होती है जिसमें रबड़ बैठा होता है, तो कई बार रबड़ निकल जाती है, लेकिन ये जो प्लास्टिक वाली हिस्सा काफ़ी दिक्कत करती है निकलने में। तो इसको कैसे निकालते हैं, तो हमें सिस्टम कोई भी टी टाइप की चीज़ लेनी है जो कि इस तरह से यहाँ पर फिट हो और इस तरह से निकालेंगे। तो ये देखिए, ये जो प्लास्टिक वाली जो सिस्टम होती है, इसे हम बहुत सिंपल और सरल तरीके से निकाल सकते हैं। दोस्तों, बफर कैसे लगानी है चलिए यहाँ पर अब हम देखेंगे। तो दोस्तों, हम इसी वीडियो में एग्जांपल बताते हैं कि कैसे हमें रबड़ को सेट करनी होती है। तो ये जो रबड़ है और इसके बीच में जो खांचा बना हुआ है, इसमें इस तरह से इसको बिल्कुल फिट करनी है ताकि ये जो प्लास्टिक और इसकी खांचा बिल्कुल बराबर बैठ जाए। तो यहाँ पर अब हम इसको बैठाएंगे नीचे साइड, बहुत अच्छे से दबानी है ताकि इसकी जो लॉक होती है प्लास्टिक की बिल्कुल खांचे में बैठ जाए। उसके बाद हमें इसमें कोई भी लिक्विड जो कि अच्छी चिपकती हो, हमें फेविक्विक जैसी चीज़ हम लगाकर इसको बढ़िया से फिक्स करेंगे ताकि रबड़ जो है अपनी जगह से हिले नहीं। और उसके बाद कुछ देर इसको सूखने देते हैं, फिर इसमें ड्रायर ड्रम को फिट करेंगे।